अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, इस वक्त हमारा जो चैप्टर चल रहा है वो चैप्टर नंबर 4 चल रहा है और इसमें हम टेक्निक सीख रहे हैं सुपरपोजिशन, और इसकी न्यूमेरिकल्स हम सॉल्व कर रहे हैं। और आज मैं आपसे को बहुत प्रैक्टिस प्रॉब्लम 4.5 सुपरपोजिशन का न्यूमेरिकल है उसको सॉल्व करके दिखाऊंगा, और यही सेम न्यूमेरिकल मैं आपको मैश एनालिसिस से भी दिखाऊंगा, और ये जो 4.13, 4.15 एंड 4.18 के न्यूमेरिकल्स आज हम सॉल्व करेंगे इंशाल्लाह। तो आई विल स्टार्ट विद दिस इंट्रोडक्शन ऑफ दिस चैप्टर। हमने लास्ट टाइम भी इंट्रोडक्शन किया था, बट आई विल जस्ट लाइक टू रिपीट व्हाट वी हैड डिस्कस लास्ट टाइम वेरी क्विकली। सो जो सुपरपोजिशन का प्रिंसिपल है दैट इज़ बेस्ड ऑन दिस लिनियरिटी प्रॉपर्टी, एंड लिनियरिटी प्रॉपर्टी हैज़ टू पार्ट्स। One is that if you multiply some your voltage source by some k, so the current through the circuit will also be multiplied. That is, if you multiply a voltage by k, here you just add multiply k here just like this. So your current, which is a kind of like output, will also be multiplied by k. That is one part. The second part of the linearity property is that if you drive a circuit with V1 and I1 is flowing through it, and then you drive the circuit with V2 and I2 is flowing through the circuit, so if you just drive a circuit with V1 and V2 both active at the same time, V1 plus V2, so the current will also be added, will be the addition of I1 plus I2. So this is a linear property. For a circuit to follow, to be a linear circuit, it must follow the linearity property that both of these statements should be followed by the circuit, then and only then your circuit will be considered linear. And there are so many things which are only applied applicable on linear circuits. Alright, so what is the statement of linear circuit? A linear circuit is one whose output is linearly related or directly proportional to its input. So input is normally a power supply voltage and or a current source, and the output is the variables whatever voltage you just can take as output. For example, a current through the resistor or the voltage through some resistor across this some resistor can be taken as the output. And for a linear circuit, it will always be directly proportional to the input supply, and it will be just following these two parts. So one is this, the second is this. All right. So right now, this is the superposition. And we had covered this last time. For example, 4.3, a practice problem 4.3, and practice problem 4.4. I don't know, either we had covered it or not, but right now I just want to cover practice problem 4.5. And today I will also be giving you the assignment from chapter number 3, so that you will have to solve it, and then after Eid we will have a quiz from chapter number 3 and chapter number 4. So I will be giving you assignment of chapter number 3 and the superposition together. So we will be submitting after Eid. Okay, this is the question, and you have in this practice problem 4.5 you have three supplies. One is the current supply, two are the voltage supply. Achha, main ye keh raha tha ke Urdu mein baat karte hain na. So क्या हुआ कि 8 वोल्ट की सप्लाई है ये, और ये 6 वोल्ट की सप्लाई है, और एक करंट की सप्लाई है। तो हमें मालूम ये करना है आई, ये आई मालूम करना है। तो मैंने इसको यहाँ पे सॉल्व किया हुआ है आपके लिए। सो मैं इसको दिखाता हूँ 4.5 यूजिंग सुपरपोजिशन प्रिंसिपल। तो देखें, आज मुझे इस लेक्चर में काफ़ी सारे न्यूमेरिकल सॉल्व करने हैं, और टाइम आपको पता है कि 20 मिनट से ज़्यादा की वीडियोस जो है ज़रा इतनी ऑप्टिमल नहीं होती, लोग ज़रा फोकस नहीं कर पाते इसको। और यूँ भी आपने 20 मिनट की वीडियो को 20 मिनट में नहीं देखना, आपने 20 मिनट की वीडियो को कम से कम एक घंटे में देखना है, पॉज करके या दोबारा रिपीट करके, और आपने ये सारे न्यूमेरिकल्स अपने हाथ से सॉल्व करने हैं। और ये मैं काइंड ऑफ स्पून फीडिंग में आपको कर रहा हूँ। प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स आर फॉर यू टू सॉल्व बाय जस्ट आफ्टर लुकिंग एट द एग्जांपल्स, सॉल्व एग्जांपल्स। लेकिन क्योंकि टाइम बहुत थोड़ा है, इसलिए मैं कहता हूँ कि आप इसको स्टेप बाय स्टेप मुझे फॉलो करते रहें, और अपनी कॉपी पेस्ट को कॉपी करते रहें, लिखते रहें, और जब लिखेंगे तो समझ में ज़्यादा आएगा। जब आप सुनते हैं ना तो एक लेवल की समझ होती है आपकी, जब आप उस चीज़ को बताते हैं ना तो आपको दूसरी लेवल की समझ हो जाती है, और जब आप उसको लिखते हैं ना तो ये एक तीसरे लेवल की समझ आ जाती है।
तो आपको अगर अपनी समझ बढ़ानी है और आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ानी है तो यू मस्ट राइट इट। लेकिन अभी आप समझा तो सकते नहीं है किसी को, बिकॉज यू आर नॉट राइट नाउ इन अ रोल ऑफ टीचर। सो इफ यू जस्ट कैन हैव दैट रोल एंड यू कैन जस्ट टेक समवन, कैन हैव समवन हु इज, जो आपसे सीखना चाह रहा है, आप उसको टीचर बन जाए तो दैट इज़ वेरी फाइन, यू विल देन लर्न मोर। लेकिन उसके हिसाब से आपको टाइम टाइम ज़्यादा लगाना पड़ता है। तो क्या हुआ कि ये आपका सर्किट है, और हम सबसे पहले क्या करेंगे, इस करंट सप्लाई को डिसेबल कर दिया। करंट सप्लाई को डिसेबल करने का बिल्कुल आप सुन लें एक बार, कि इसको ओपन सर्किट कर देते हैं, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का ये ओपन सर्किट कर दिया। और वोल्टेज सप्लाई को जब डिसेबल करना होता है तो हम इसको शॉर्ट कर देते हैं। यहाँ पे देखें ये वाली सर्किट, यहाँ मैंने शॉर्ट किया हुआ है इसको, ये वाली सप्लाई को डिसेबल किया था। अच्छा, वो हम अभी करते हैं। अच्छा, अब जो है ये सर्किट बड़ा सिंपल सा हो गया है। आई वन मालूम करना है, और आई वन ये पूरे सर्किट का यहाँ पे सर आई वन है। तो क्या करेंगे, R8 डिवाइड बाई द सम ऑफ द रेजिस्टेंस दैट इज 6 + 2 + 8 इज 0.5। देखिए मैं बहुत तेज तेज बोलूँगा, लेकिन आपने इसको पॉज कर करके देखना है। और मैं तेज़ बोलने की मेरी रीज़न ये है कि मैं आई जस्ट वॉन्ट टू कवर द थिंग्स वेरी क्विकली, और इतना ज़्यादा सर्किट में कुछ है भी नहीं। अच्छा, अब हम क्या करेंगे, एक हमारे पास आई वन आ गया, टोटल आई वन मालूम करना होगा। तो क्या करना पड़ेगा, हमें मालूम करना पड़ेगा ये आई वन प्लस आई टू प्लस आई थ्री। अच्छा, अब आई टू मालूम करते हैं। अब आई टू जो है इन्होंने दिया है कहाँ पे, ये वाला आई टू है। अब ये वाला, इसको मैंने आई टू दे दिया, बिकॉज राइट नाउ आई एम जस्ट सॉल्विंग दिस सर्किट विद द करंट सोर्स एक्टिव एंड द पावर सप्लाईज ऑफ वोल्टेज सोर्सेज डिसएक्टिवेटेड, सो डिसेबलिंग डिसेबल्ड। सो डिसेबल किया तो उसको शॉर्ट कर दिया है। अब यहाँ पे इस सर्किट को देखें तो ये दो रेजिस्टेंस दोनों आपस में सीरीज हो रही हैं, 8 + 6। तो 8 + 6 को मैंने यहाँ से ऊपर लाके ड्रॉ कर दिया, बिकॉज द टर्मिनल्स आर जस्ट रिमेनिंग सेम, सो देर इज नो सर्किट डिफरेंस बिटवीन द सर्किट, इट्स जस्ट अ रीड्रॉइंग। नाउ इट इज जस्ट लुकिंग इन पैरेलल, अभी पैरेलल है। तो ये यहाँ से करंट सोर्स आ रही है, ये वाली जो सप्लाई है, ये जो रेजिस्टेंस है 6 + 8 इज 14। और तो आपने क्या किया कि इसका करंट मालूम करने के लिए ये वाली रेजिस्टेंस ऊपर रखनी पड़ती है, 2 एम्पीयर की सोर्स है, ये 2 एम्पीयर आ गया, ये 2 एम्पीयर की रेजिस्टेंस आपने यहाँ पर रखी, डिवाइड बाई सम ऑफ द रेजिस्टेंसेज दैट इज 14 + 2 दैट इज 16। तो आई टू आ गया 0.25। अच्छा, फिर इस तरीके से ये वाली सप्लाई है, ये सप्लाई जो है इस वाली सप्लाई से पोलैरिटी में उल्टी है, तो करंट जो है इसका I3 जो आएगा वो नेगेटिव आना चाहिए। सो क्या किया कि I3 इज़ गिवन बाई दिस वोल्टेज डिवाइड बाई द सम ऑफ द रेजिस्टेंसेज, वही वाली रेजिस्टेंसेज हैं, और ये इसका करंट आ गया माइनस में। तो इन तीनों का ऐड कर दिया, माइनस के साइन को ध्यान रखते हुए 0.75, इसका तीनों का आंसर आ गया, और यही हमारा आंसर है। अच्छा, इसी सर्किट को हम मैश एनालिसिस से भी सॉल्व कर सकते हैं। देखें, सर्किट मैश एनालिसिस से सॉल्व होते हुए मैंने यहाँ पे दिखाया इसको। अब यही वाला सर्किट है सेम 4.5, जस्ट टू गिव यू प्रैक्टिस एंड अंडरस्टैंडिंग ऑफ सॉल्विंग सर्किट बाई डिफरेंट टेक्निक्स। आई हैव जस्ट सॉल्व दिस सेम सर्किट बाई मैश एनालिसिस दिस टाइम। सो ये मैश एनालिसिस में दो मैशेज हैं, एक मैश ये है, एक मैश ये है। तो क्या करते हैं कि इस सर्किट को थोड़ा सा रीड्रॉ कर लेते हैं, और इस करंट सप्लाई को ऊपर लगा देते हैं, तो इस रजिस्टर को नीचे लगा देते हैं। लेकिन टर्मिनल सेम रहते हैं, तो हम इसको बिल्कुल फ्लिप कर सकते हैं, ये बाहर आ जाएगी। इससे फ़ायदा क्या होगा, इससे फ़ायदा ये होगा कि ये वाला जो करंट है ये नोन हो जाएगा। दिस 2 एम्पीयर करंट इज जस्ट फ्लोइंग इन दिस मैश, दिस मैश करंट इज जस्ट 2 है 1, और फिर यहाँ से ये वाला करंट जो आएगा, ये हमने आई टू एज्यूम कर लिया है। तो आई वन इज ऑलरेडी 2 एम्पीयर, और मैश हमने अप्लाई किया है, तो ये -8 आ गया। फिर टोटल सम ऑफ द रेजिस्टेंसेज आता है लूप में, जितने भी हुआ आता है 16 I2 आ गया, और जो माइनस में आता है वो कॉमन आता है। तो 2 I1, I1 इज 2 एम्पियर, तो ये 4 हो गया यहाँ पे, और ये 6 और 8 -2 हो गया यहाँ पे, और ये 16 I2, और I2 हमारे पास एक सिंगल वेरिएबल है, तो I2 आ गया हमारे पास आंसर। और I2 इज द करंट विच इज़ फ्लोइंग इन दिस मैश। देखिए ये वाली जो मैश है, इसको तो मैंने ऊपर ले जाके दूसरी मैश बना दी है, इधर से सर्किट से सेम, तो I2 यहाँ से गुजर रहा है, और वही I2 यहाँ से 8 एम्पीयर की डिस्टेंस में से ये वाला देखें यूँ जा रहा है, इसमें तो यहाँ से ही जा रहा है, 8 ओम की डिस्टेंस, एक्सक्यूज मी, 8 ओम्स की रेजिस्टेंस में से यहाँ से जो करंट जा रहा है वो I2 है। तो I2 हमारा 0.75 है, यही आंसर है, और ये मैश एनालिसिस सॉल्व किया है। और यही वाला सवाल मैंने सॉल्व किया हुआ है इन वीडियो लेक्चर नंबर 18 यूजिंग नोडल एनालिसिस। वो मैं इसको यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं करूँगा, बट आई कैन जस्ट शो यू दैट फ्रॉम लेक्चर नंबर 13 दैट इज 4.5 यूजिंग नोडल एनालिसिस। ये नोडल एनालिसिस को सॉल्व किया हुआ है, कितने नोड है यहाँ पर, एक नोड है, दो है, तीन है, और चार नोड है। बट लकीली जो V1 है और V4 है, ये तो हमें पहले से मालूम है कि ये
या वी वन इज 8 वोल्ट एंड वी फोर इज 6 वोल्ट. दो रह गए वोल्टेजेस जो हमें मालूम करने हैं, वो वहाँ पे हमने नोड एनालिसिस मालूम कर दिया. ये आंसर आ गया आपके पास, जो कि बिल्कुल एग्जैक्टली वही आंसर है जो कि लास्ट टाइम हमने नोडल से और मैश से हासिल किया. अब इसको हम वापस आते हैं अपने लेक्चर 18 में. टाइम इज़ वेरी शॉर्ट, 4.5 हो गया है यूजिंग नोडल एनालिसिस. और ये अच्छा, अब मैं आपको दिखाता हूँ 4.13. ये 4.13 का सवाल है और आप लोगों ने अपने कॉपी में इसको ड्रॉ करके बिल्कुल सही तरीके से बनाना है, सॉल्व करना है. 4.13 मैं 4.13 का सवाल किताब में से भी आपको दिखाना चाहूँगा, क्योंकि किताब से आप सवाल देखेंगे और मैं आपको यहाँ पे सॉल्व करूँगा. सही है, तो थोड़ा सा चीज़ों को आप तेज़ ले लें और थोड़ा सा टाइम लगाएं इससे लेक्चर्स ऑन लेक्चर वॉचिंग एंड देन एक्चुअली डूइंग इट. अच्छा, तो ये हमारे पास 4.4 टाइम लग जाता है इसमें. 4.4 दिस इज 4.13. अच्छा, अभी 4.13 को यहाँ पे किया है सुपरपोजिशन, यूज सुपरपोजिशन टू फाइंड वी नॉट. अब ये जो है ये वी नॉट है. अब मैं आपको न्यूमेरिकल्स में सॉल्विंग में दिखाता हूँ वी नॉट. ये वाला जो वी नॉट है, ये वाला सेम सर्किट है यहाँ पे जो मैंने ड्रॉ किया है. अब क्या किया, इसको यहाँ से करंट सप्लाई को डिसेबल कर दिया, ओपन कर दिया और इस सर्किट को सॉल्व किया. तो इसको वोल्टेज सप्लाई को भी डिसेबल कर दिया और यहाँ से शॉर्ट कर दिया इसको तार को. तो 4 एम्पीयर की सप्लाई रह गई है. अब 4 एम्पीयर की सप्लाई के साथ हमने क्या किया कि इन दो रेजिस्टेंस को सीरीज में ले लिया, 10 और 5 को. तो आपके पास हो गई कितनी रेजिस्टेंस, 10 एंड 5 15 हो गई. तो और ये वाला जो करंट आपको मालूम, ये जो वी नॉट मालूम करना है, दैट वी नॉट इज एक्चुअली इक्वल टू आई विच इज़ फ्लोइंग थ्रू दिस 5 ओम रेजिस्टेंस. देखिए वी नॉट कहाँ पर है, मैं फिर बता रहा हूँ, ये वी नॉट 5 ओम के रेजिस्टेंस पर है. अच्छा, तो यहाँ से जो करंट गुजर रहा होगा मल्टीप्लाई बाय द वैल्यू ऑफ द रेजिस्टेंस IR, वो हमें वी नॉट पता लग जाएगा. तो हमें पता है कि रेजिस्टेंस की वैल्यू 5 है, तो ये 5 लगा दिया यहाँ पे. और I की वैल्यू कैसे मालूम करेंगे, I की वैल्यू हम मालूम करेंगे CDR के थ्रू. CDR में क्या होता है, करंट सोर्स होती है. तो ये करंट सोर्स हो गई 4 एम्पियर. मल्टीप्लाई बाई R1 मालूम करना है, I1 मालूम करना है, तो R2 इस्तेमाल करते हैं. तो ये हमारा R1 है 15 ओम्स, लेकिन हम इसको R2 इस्तेमाल करेंगे, दैट इज 8 ओम्स. और डिवाइड बाई R1 प्लस R2, तो ये 15 है, 10 प्लस 5 और ये 8 हो जाएगा 23. तो ये 6.96 आ गया. इस तरीके से वी नॉट मालूम करना है. दूसरी सप्लाई को हमने एक्टिव किया है, वाली सप्लाई को बंद कर दिया. तो वी नॉट IR है दोबारा से. अब हमें करंट जो मालूम करना है वो इसके थ्रू मालूम करना है. ये और ये 8 ओम रेजिस्टेंस और 5 ओम रेजिस्टेंस आर इन सीरीज. तो इसका मतलब है कि ये जो करंट होगा वो सेम होगा. तो इसको हम मालूम कर लेते हैं. तो क्या हुआ कि 5 ओम्स तो रेजिस्टेंस की वैल्यू है, 2 ओम्स करंट सोर्स है. हमने मालूम करना है ये वाला करंट, तो हम ये वाली रेजिस्टेंस इस्तेमाल करेंगे, 10 ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे डिवाइड बाय 23, विच इज़ द एडिशन ऑफ 8 प्लस 13 इज 30, 8 प्लस 5 इज 13, 13 प्लस 10 इज 23. तो ये 23 को ऐड कर दिया, 4.35 इसका आंसर आ गया. और अब वोल्टेज सप्लाई को हमने ऑन किया और वोल्टेज सप्लाई का जो करंट है वो क्योंकि यूं गुजरेगा इसलिए यहाँ से प्लस से बाहर आएगा, तो ये ओरिजिनल डायरेक्शन से डिफरेंट है. तो हमने माइनस का साइन ले लिया 5, और वी नॉट इज रेजिस्टेंस 5, रेजिस्टेंस 5, ये रेजिस्टेंस है 5 डिवाइड बाय मल्टीप्लाई बाय वोल्टेज सप्लाई डिवाइड बाय रेजिस्टेंस. वोल्टेज सप्लाई 12 है, रेजिस्टेंस 10 प्लस 5 प्लस 8 इज 23 है. तो ये हमारे पास करंट आ गया यहाँ से. ये वाला जो पार्ट है 12/23 इज द करंट पार्ट एंड दिस इज द रेजिस्टेंस पार्ट. -2.61 आ गया. माइनस इसलिए कि करंट की डायरेक्शन उल्टी नजर आ रही है, क्योंकि पॉजिटिव यहाँ पर है. इसको केवीएल लगा के आप कर सकते हैं, मैंने डायरेक्ट कर दिया है फॉर्मूला लगा के, ओम्स लॉ लगा के. तो V1 प्लस V2 प्लस V3, दैट इज V01 प्लस V02 प्लस V03. ये जो ऊपर से वैल्यूज पिक करके यहाँ से हमने आंसर ले लिया, तो ये हमारे पास आंसर आ गया. दैट इज़ द आंसर ऑफ 4.13. नेक्स्ट वी हैव टू गो टू 4.15. अच्छा, 4.15 पे जाने के लिए मैं आपको सवाल दिखाऊंगा. जो लेवल है ये लेक्चर नंबर 18 है और 4.18 का सवाल ये है. आपके पास किताब ओपन होनी चाहिए PDF की सूरत में, ताकि आप वहाँ से अपने आप को कन्विंस कर सकें कि ये है. और अगर आपको सवाल देखने की जरूरत पड़े तो आप वहाँ से देख सकें. वीडियो में तो ज़्यादा पता है सवाल आपको वैसे नज़र नहीं आता जब तक आप इसको दोबारा से रिवाइंड फॉरवर्ड ना करें. दैट इज़ वेरी कम्बर्सम, बहुत ही इनकन्वीनियंट हो जाएगा आपके लिए. तो PDF की फाइल खोल लें, आपके पास टेक्स्ट बुक फाइल PDF में होगी. सो 18 को मैंने सॉल्व किया है. 18 हमारे पास ये वाला सवाल है और 4.15 मैंने सॉल्व किया है. 4.15 हमारा ये वाला सवाल है, ये वाला सवाल है 4.15.
ये 4.15 आ गया हमारे पास। इस सवाल को मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर देखें ये वाला सवाल बिल्कुल एग्जैक्टली वही है जो 4.15 का है। अब क्या है, तीन सप्लाईज हैं इसके अंदर, एक सप्लाई को ऑन रखेंगे, बाकी दो सप्लाईज को ऑफ करने के लिए शॉर्ट कर दिया, यहाँ पर भी शॉर्ट कर दिया, यहाँ पर भी शॉर्ट कर दिया, करंट सप्लाई को ओपन रखा और हमने करंट मालूम कर लिया। देखें करंट मालूम करने के लिए ये और ये दो रेजिस्टेंस हैं वो ये पैरेलल में आ गई हैं, ये पैरेलल में आ गई। देखें यहाँ के टर्मिनल देखें ऊपर से और ये नीचे से टर्मिनल देखें, 2 और 4 पैरेलल में आ गई, 2 और 4 इन पैरेलल इज इक्वल टू 1.33। अब हमने इसको एक रेजिस्टेंस से ड्रॉ कर लिया तो साफ नज़र आ रहा है कि 3 ओम्स के रेजिस्टेंस इसके साथ सीरीज में आ गई है, तो 3 ओम्स के रेजिस्टेंस इसके साथ ऐड कर दी 1.33 के साथ, तो ये 3 ओम्स के रेजिस्टेंस ऐड हो गए, ये दो पैरेलल में आ गई है। करंट हमें जो मालूम करना है वो I1 मालूम करना है, और I1 मालूम करने के लिए हमने लगा दिया ये वाला 2 एम्पियर करंट सोर्स मल्टीप्लाई विद अदर रेजिस्टेंस R2, R1 से मालूम करना है, I1 मालूम करना है तो R2 इस्तेमाल कर लिया, और डिवाइड विद एडिशन ऑफ दिस 4.3 एंड प्लस 1, तो ये हमारे पास I1 आ गया। अच्छा तो I2 मालूम करने के लिए क्या करें, इसको ऊपर वाले को छोड़ दें, ये नीचे से आएगा वापस, और यहाँ से हमने दूसरी सप्लाई को ऑन किया है और हमें मालूम करना है दिस I1 यहाँ पे, तो ये वाला I2 हो गया हमारे पास यहाँ पे। I मालूम करना था, फिर हमने इसको कर दिया कि भाई ये इस यहाँ पर I1 है, फिर यहाँ पर I2 है, फिर I3 होगा, तो क्या किया कि ये दो रेजिस्टेंस को सीरीज़ में ऐड कर लिया, और ये जो ये पैरेलल थी तो ये 4 हो गई, 4 इन पैरेलल विद 4 2 हो गई, और हमने करंट मालूम कर लिया यहाँ से इसमें से करंट। तो इसमें से जो टोटल करंट गुजर रहा है वो गुजर रहा है 2 प्लस 2, ये रेजिस्टेंस है 2 प्लस 2, 20 डिवाइड बाई 2 प्लस 2, ये टोटल करंट आ गया। लेकिन देखें ये वाला जो करंट है ना, ये टोटल करंट है, ये वाला करंट यहाँ से ये डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है इसमें और इसमें, और यहाँ से समझ लें, यहाँ से ऊपर से समझ लें, तो डायरेक्शन प्लस ऊपर है तो ऊपर से, तो यहाँ से जो करंट गुजर रहा है वो इसमें और इसमें डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, इसलिए डिवाइड बाई 2 कर दिया तो 2.5 आ गया। अच्छा अब जो है हमने तीसरी सप्लाई को ऑन किया और इसको सॉल्व किया, अगेन देखते जाएं करते जाएं, हर चीज़ को बोलने की ज़रूरत नहीं है, आपको समझ आना चाहिए कि ये 1 प्लस 1 4 हो गया, 4 इन पैरेलल विद 2 हो गया, ये 4 है, ये 2 है, 4 इन पैरेलल विद 2 हो गया, और ये 1.3 हो गई अगेन, और ये वाली जो सप्लाई रेजिस्टेंस है इसको हमने 4 ले लिया, तो यहाँ से आपके पास आ गया करंट। तो क्या करंट आया, अच्छा ये तो मैंने सॉल्व किया कि ये 4 2 इन पैरेलल विद 4 इज इक्वल टू डिवाइड बाई द R1 प्लस R2 इज इक्वल 1.3। अच्छा I कितना मालूम चल गया, I पता चल गया हमारे पास 16 डिवाइड बाई दिस एंड दिस रेजिस्टेंस, दिस एंड दिस 1.3 एंड 4 5.3, 3 एम्पीयर आपके पास करंट आ गया। अच्छा अब ऊपर देखते हैं, 3 आ गया करंट, I3 इज इक्वल टू, अब हमारे पास 3 करंट है, 3 से सोर्स है, फिर रेजिस्टेंस हमने 2 ली और दूसरे एडिशन ले ली, तो करंट हमें पास चल गया और वो आ गया हमारे पास -1। फिर हमने क्या किया, I1 प्लस I2 प्लस I3 कर लिया, तो और यहाँ से आपके पास आंसर आ गया 1.875, और यही मैंने आंसर यहाँ से एंड ऑफ द चैप्टर से कॉपी किया हुआ था, तो ये आ गया। तो दूसरा जो सवाल उन्होंने किया था वो था 4.15 में, दैट कैलकुलेट द पावर डिलीवर्ड टू 3 ओम रेजिस्टेंस। 3 ओम रेजिस्टेंस में क्या होगी, I² R होगी, I² R, तो I² R से आप मालूम कर लें, I आपको मालूम चल गया कि 1.875 है, R की वैल्यू इज 3, और ये मालूम कर लें तो ये 10.55 वॉट आ जाएगा आंसर आपका। अच्छा अब हम जाते हैं अगले सवाल पर, थोड़ा सा तेज़ जाना पड़ रहा है, 4.13 हमने किया आई गेस, अभी 4.15 किया, पता नहीं 4.13 मैंने अभी करवाया आपको नहीं करवाया, पता नहीं मुझे, मेरे ख्याल से मैंने करवा दिया। अच्छा 4.18 अगर नहीं भी करवाया तो चलें ठीक है। काफ़ी सारी आपको प्रैक्टिस मैंने आपको दे दी है, आपको शो कर दिया है, एक्सप्लेन कर दिया है, नाउ इट्स अप टू यू टू जस्ट सिट डाउन एंड देन वॉच द वीडियोस विथ फोकस्ड माइंड, और इसको आप कॉपी पेंसिल के साथ देखें और किसको करें, ये आपके पास सवाल है, मैं किताब में सिर्फ सवाल आपको हमेशा दिखाता हूँ ताकि आपको फर्स्ट हैंड इस सवाल देखने का मौका मिले कि व्हाट इज़ द बीइंग आस्क्ड एंड व्हाट इज़ द फिगर ऑफ दिस। तो ये वाली तस्वीर है इसकी, और वी नॉट मालूम करना है, वी नॉट यहाँ पर है, 4 ओम्स रेजिस्टेंस पे सॉल्व किया हुआ है, सो आई कैन जस्ट शो यू दैट दिस इज द सेकंड एंड द वी नॉट इज टू बी फाउंड आउट एंड दैट इज हैज बीन शोन एज इट इज। अच्छा अब क्या करेंगे, एक सप्लाई को ऑन रखेंगे, बाकी सप्लाईज को ऑफ करेंगे, बट दिस इज अ सप्लाई विच इज अ डिपेंडेंट सोर्स, डिपेंडेंट सोर्स को कभी भी ऑफ नहीं करेंगे, मैं आपको फिर रिपीट कर रहा हूँ, डिपेंडेंट सोर्स को हम कभी भी ऑफ नहीं करेंगे, डिपेंडेंट सोर्स को सुपरपोजिशन अप्लाई करते हुए ऑफ नहीं किया जाता, तो ये डिपेंडेंट सोर्स है, डायमंड से नज़र आ रहा है, तो हमने इसको ऑफ कर दिया और इसको ऑन रखा। तो अब इसके साथ फिर सर्किट को सॉल्व किया,
ये वी ए है, वी ए है, ये वी बी है, और वी बी इज इक्वल टू वी नॉट। देखें दो टर्मिनल के अक्रॉस ये रेफरेंस नोड बना दी, और दो टर्मिनल के अक्रॉस वी नॉट है, और वही वी बी भी इसी जगह पर है। तो विथ वी बी अ वोल्टेज ऑफ दिस नोड विथ रेफरेंस टू दिस रेफरेंस नोड, तो ये वी बी हो गया। और वॉट इज वी नॉट, वी नॉट इज ऑल्सो द सेम थिंग, तो वी बी इज इक्वल टू वी नॉट। हमें वी बी मालूम करना है, हमने वी बी वोल्टेज ले लिया नोडल, नोडल एनालिसिस अप्लाई करेंगे। तो वी ए डिवाइड बाई माइनस डिवाइड बाई टू, माइनस में नहीं लिया क्योंकि करंट नीचे जा रहा है। आर्बिट्री करंट डायरेक्शन आर शोन, आर्बिट्री करंट डायरेक्शन को शो कर दिया है ताकि नोडल एनालिसिस अप्लाई कर सकें। ये करंट अवे फ्रॉम द नोड है, दैट इज माइनस, ये टुवर्ड्स द नोड है, इसलिए करंट ही है, सप्लाई है टू। और ये वाला जो करंट है ये जो है सप्लाई डिपेंडेंट सोर्स की जा रही है 0.5 वी नॉट, और वी नॉट इज इक्वल टू वी बी है यहाँ पे, तो इसको रिप्लेस कर देंगे। वी ए माइनस वी बी डिवाइड बाई वन एम्पेयर, माइनस में क्योंकि अवे फ्रॉम द नोड है, तो ये हो गया। इसको सिंप्लीफाई किया और ये इक्वेशन आ गई आपके पास। और के सी एल अप्लाई किया और नोड बी, यहाँ पे के सी एल अप्लाई किया, यहाँ पे तीन करंट आ रहे हैं, एक आ रहा है टुवर्ड्स द नोड दैट इज़ वी ए माइनस वी बी, तो ये आ गया वी ए माइनस वी बी अपॉन वन। एक करंट यहाँ पे 0.5 वी नॉट आ रहा है, 0.5 वी नॉट, वी नॉट इज इक्वल टू वी बी, तो ये 0.5 वी नॉट हो गया। और एक करंट जो है ये नीचे जा रहा है 4 एम्पियर में, तो ये अवे फ्रॉम द नोड है, वी बी अपॉन 4 हो गया। इसको सिम्प्लीफाई किया, ये वाली इक्वेशन आ गई आपके पास। इन दो इक्वेशंस को 1 एंड 2 को कैलकुलेटर में डाला, आंसर आ गया वी ए इज इक्वल टू 2.4 एंड वी बी इज इक्वल टू वी नॉट एंड दैट इज इक्वल टू, पता नहीं ये पेज फोल्ड हो गया, लेकिन जयपैर वाली इक्वेशन से आपको मालूम चल जाएगा। और ये आंसर में भी मौजूद है, 2.4.19 का 18 का आंसर नहीं होगा। सॉरी सॉरी, अभी सवाल पूरा सॉल्व नहीं हुआ है बिकॉज हमने अभी सिर्फ एक बार सॉल्व किया है वी नॉट को, वी नॉट 1 मालूम किया है। अच्छा अब हम क्या करेंगे कि इस वाली सप्लाई को इनेबल करेंगे, इसको डिसेबल करेंगे, डिसेबल किया तो इसको ओपन कर दिया। वोल्टेज सप्लाई को शॉर्ट करते हैं, इसलिए हमने यहाँ पे इसको शॉर्ट किया था, इसको शॉर्ट किया था, तो ये 2 ओम रेजिस्टेंस यहाँ पर आ गई थी, और इसको हमने ओपन कर दिया। और दोबारा से इसको हम दोबारा से वी नॉट को, ये वाली सप्लाई को, डिपेंडेंट सप्लाई को ऑफ नहीं कर सकते, लेकिन इसको सॉल्व करने के लिए क्या किया कि इसको ऊपर ड्रॉ कर दिया, इसको नीचे ड्रॉ कर दिया, दो टर्मिनल दोनों सेम है, तो इसको हम फ्लिप कर सकते हैं, इसको बाहर निकालें। इससे क्या हुआ कि आई टू की वैल्यू, अगर मैंने मैश एनालिसिस अप्लाई करना है यहाँ पे, तो सुपरपोजिशन अप्लाई करते वक्त भी हमें मैश एनालिसिस और नोडल एनालिसिस की बड़ी थॉरो नॉलेज चाहिए। विदाउट दिस वी विल नॉट बी एबल टू सॉल्व द इवन द सिंपल सर्किट। देखिए ये सर्किट जो था, ये दो सप्लाईज के साथ थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड था, लेकिन एक सप्लाई को डिसेबल कर दिया तो ये सिंपल सर्किट बन गया। बट इवन देन यू नीड नोडल एनालिसिस, इसको भी हम नोडल से कर सकते थे, बट राइट नाउ आई हैव जस्ट चूजन टू सॉल्व दिस सर्किट टू यूजिंग मैश एनालिसिस। तो इसको मैंने थोड़ा सा फ्लिप कर दिया जस्ट टू गिव यू अ प्रैक्टिस। और ये चीज़ें जो है ना, आपको ज़रा देख कर ना प्रैक्टिस के साथ आपको समझ में आ जाती हैं कि कैसे क्विकली करना है इसको। तो मेरे जहन में जो सा तरीका आया वो मैश एनालिसिस का आया, इसको फ्लिप करके बाहर निकाल दिया ताकि ये अलग से पूरी मैश बन जाए और ये आई वन हो गया। अच्छा वही हमें वी नॉट मालूम करना है यहाँ पे, तो आई टू की वैल्यू 0.5 वी नॉट है। और वट इज़ वी नॉट, वी नॉट इज़ 4 मल्टीप्लाई बाई आई वन, यहाँ पे ओम्स लॉ के थ्रू ये वी नॉट बराबर होगा 4 रेजिस्टेंस की वैल्यू मल्टीप्लाई बाय द करंट विच इज फ्लोइंग थ्रू दिस मैश विच इज ऑल्सो द करंट विच इज फ्लोइंग थ्रू दिस 4 ओम्स रेजिस्टेंस, तो ये हो गया आई वन। तो ये हमारे सर्किट की वेरिएबल्स में आई वन की टर्म्स में हमारे पास आ गया, दैट इज आई टू इक्वल टू 2 आई वन। कैसे आई टू इक्वल टू 2 आई वन, ओ यस, आई टू इक्वल टू 0.5, वी नॉट इक्वल टू 4 आई वन, तो ये वी नॉट का जब यहाँ पे हमने रखा तो ये 4.5 मल्टीप्लाई होकर 2 हो गया, तो आई टू बिकम्स 2 आई वन। आई होप दैट यू अंडरस्टैंड इट, इफ यू डोंट अंडरस्टैंड यू जस्ट गो थ्रू द वीडियो, रिपीट करें इसको, थोड़ा सा रिवर्स करें और फिर इसको समझें। अच्छा के वी एल अप्लाई किया हमने इस वाली मैश के अंदर, के वी एल अप्लाई करते हुए क्या करते हैं कि -10 जो कि सप्लाई होती है और सारी जो डिस्टेंस होती है उसका ऐड करके रख लेते हैं, 2 + 1 = 3, 3 + 4 = 7, 7 आई वन, और जो कॉमन हो रही होती है उसको माइनस में ले लेते हैं, तो -2 आई वन ले लिया। इसको सॉल्व किया तो आई वन इज इक्वल टू 2 एम्पियर, वी नॉट आ गया हमारे पास, ऊपर से वैल्यू दी है 4 आई वन, तो ये आपके पास आ गया। और ये वी नॉट प्लस वी टू है, यहाँ पे आंसर आया 8, और यहाँ पे जो पेज फोल्ड हो गया था दैट वाज 5.3.2, दिस वाज 3.2, 11.2 आंसर, ये जो कि आंसर से मैच कर रहा है। सो दिस वाज अ वेरी लॉन्ग वीडियो, आई डोंट नो हाउ लॉन्ग इट वाज, लेकिन थोड़ा सा कंटेंट इसके अंदर बहुत स्ट्रांग थे, बहुत ज़्यादा थे, वो 24 मिनट की हो गई। देखा मैंने कहा ना लॉन्ग, चलो ओके अल्लाह हाफिज़, इसको आप ज़रा देखिएगा कॉपी पेंसिल के साथ। अल्लाह हाफिज़, विश यू ऑल द बेस्ट, नमाज की पाबंदी करते रहिएगा।